हाइपरटेंशन के ट्रीटमेंट के लिए एक मेडिसिन का क्लास यूज़ किया जाता है, ACE इन्हिबिटर्स। उसका साइड इफ़ेक्ट होता है कफ प्रोड्यूस करते वो मेडिसिन्स एज अ साइड इफ़ेक्ट। तो इसका मैकेनिज़्म क्या है? तो क्या होता है कि जो ब्रैडीकाइनिन और सब्सटेंस भी होता है उसको मेटाबोलाइज करते हैं काइनिन्स। तो बट जब आप इन्हिबिटर्स लेते हो, ACE इन्हिबिटर्स, वो क्या करते हैं, वो काइनिन्स को भी इन्हिबिट कर देते हैं। तो सब्सटेंस भी और ब्रैडीकाइनिन ज़्यादा क्वांटिटी में एक्यूमुलेट होते हैं लंग्स में, जो कि एक इन्फ्लेमेटरी मेडिएटर्स है। तो वो खुद रिस्पॉन्सिबल होते हैं ये सब चीज़ें करने के लिए, जिस वजह से आपको कफ होता है।